है गाड़ी जो है BR06GA0772, इसको वेल्डिंग करवा रहे हैं। बम्पर टूट गया है, देख सकते हैं आप लोग। ये विपिन बाबू क्रीत का कैरियर, और ये गाड़ी का बम्पर जो है हिल रहा है। इसको देखिए अच्छा से वेल्डिंग करवाना पड़ेगा, क्योंकि अच्छा से वेल्डिंग हुआ तब ये टिकेगा, नहीं तो बार बार